उधर हरियाणा के स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री अनिल विज ने एक बार फिर से देश भर में बढ़ रहे कोरोना के मामलों पर चिंता जताई है। कोरोना पर बैठक के बाद उन्होंने बयान देते हुए कहा कि हमने हरियाणा की कोविड की स्थिति की समीक्षा की है। साथ ही उन्होंने लोगों से सावधानी बरतने की अपील भी की। हमने सारी स्थिति का मुआयना किया है और उसमें हमने कुछ हिदायतें भी जारी की हैं कि जो भी खांसी जुकाम का जब पेशेंट अस्पताल में आता है उसका कोरोना टेस्ट हम अनिवार्य करेंगे। जिनका कोविड कर रहे हैं उनकी हम जीनोम सीक्वेंसिंग भी कर रहे हैं जानने के लिए कि वेरिएंट कौन सा है। वैसे अभी तक जो वेरिएंट सामने आया है वो माइल्ड है, कोई ज़्यादा चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। लोगों को स्वयं की प्रेरणा से इसका जो कोविड का प्रोटोकॉल है उसको मानना चाहिए। हमने सभी हेल्थ वर्कर्स को और 100 से ज़्यादा गैदरिंग वालों को मास्क डालना अनिवार्य किया।